आज हम लोग बताएंगे आपको कि डबल डोर के इन्वर्टर फ्रिज को नॉन इन्वर्टर फ्रिज में कैसे कन्वर्ट करते हैं। इसके लिए ऊपर एक टेम्परेचर कंट्रोल लगाया है जो कि रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर सेंस करेगा। इसकी फैन मोटर डीसी वोल्टेज की थी, उसको भी ऑपरेट किया हम लोगों ने। और देखिए इसमें नीचे एक ब्लैक कलर का सेंसर लगा हुआ है जो कि टेम्परेचर सेंस कर रहा है नीचे वाले रेफ्रिजरेटर साइड का। ऊपर ये टाइमर लगा हुआ है अंदर, और कूलिंग कॉइल पे बायोमेटल है, प्लस ये एक एडोप्टर है जो डी एसी से डीसी वोल्ट कन्वर्ट करके फैन मोटर को ऑपरेट हो रही है। ये कंप्रेसर पहले से लगा हुआ था इसके अंदर, जो किसी और ने लगाया था। और आप देखिए हमने उसको पूरा पैक कर दिया तरीके से। अब इसमें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है कि यहाँ पे क्या काम किया गया है। और ये वायर है सेंसर का, और ये बल्ब का वायर है। और बाकी फ्रिज ठीक चल रहा है, अब इसमें अब कोई दिक्कत नहीं है।